अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो? ठीक हो? आज का जो हमारा व्लॉग है, हम ब्लूटूथ बना रहे हैं, उसकी वीडियो हम आपको बना के दिखाएंगे कि ब्लूटूथ कैसे बनती है। इसकी हमने बैटरी चेंज करनी है, तो हम आपको बताएंगे कि बैटरी चेंज कैसे होती है। चलिए जी, हम आपको दिखाते हैं। सुनाओ सही। तेरे हाथ ठंडे यार, तत्ते सुना है भाई जाना एक बाल क्या नहीं एक बाल एक बाल ही नहीं ए लूसी टीम में भैंस पाकिस्तान ना देखो छोड़ असल मैं ना कसम मैं क्या कसम जिन्हें को पता ही नहीं बोला कि मैं दीदे छोड़े यार भाईजान सारे हैं, पर क्या बना गए केरा टीम ने अच्छा खिलाड़ी रिजवान और 24 और 24 आउट है ना, बस वो मैंने बस फेसबुक चले टाइम से वो आ गया सामने बस रेडी थे। असल क्या है यार, फायदा क्या नहीं, इन्हें काम कर टीम में पैसा लेना खत्म कर दे। हाँ काका ना दे दें ना होते सर दे हाँ सीधे बोला भाई घर तक टाइम नहीं मिलता मैच देखने तक। टाइम के अलावा गल यार मैच क्यों उधर न्यूजीलैंड हम T20 हार गया ना, 3 हार गया ना, बस माशाल्लाह वाल मुबारक है फायदा है साकू क्या मुबारक सन देखो ना साकू मुबारक कर रहे ये दे दा पर ये ब्लूटूथ है है बड़ी प्रेम याद दी बंदी नहीं यार आवाज तू बनाने है तारे खड़िया देख क्या बनाने एक दो फिल्म खा दे यार काफी यार एक दो 3 4 बस इवें कोई ना एक बार ज्यादा आगे वाले वो वाले फिल्म आ जा बदल दिया चल बाय के तरह हां जी सर्दी में यार मैं डिटेन यार कोई फिल्म यार डिटेन तेरे यार भजन नो मैं डिलीट कर दे यार देख मैं 4 फिल्म डिलीट कर दे। इसके अलावा हमारे पास वीवो टेल का मोबाइल आया पड़ा है, इसकी हम एलसीडी चेंज करें। इसको हम लगाएंगे थोड़ा सा पेस्ट, इधर हम लगा दे रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा लगाते हैं। इसको हम अब इसकी एलसीडी हम निकालेंगे। सर्दी बहुत याद है, ये देख लिया ऐसे स्लो स्लो हम इसकी एलसीडी उतार रहे हैं। बैली पे एलसीडी भी कितनी पे है, ये हम इसकी एलसीडी उतार रहे हैं स्लो स्लो। ये हम इसकी एलसीडी उतार दी आज को 1 पिया एलसीडी को ला रहे हैं। एलसीडी ला रहे हैं आज को एलसीडी हाँ एलसीडी। और इसके अलावा हमने उसके एलसीडी उतार ली है, तो हम आके ये ब्लूटूथ फिर बना रहे हैं। कस्टमर आ गए थे, थोड़ा हम फिर वीडियो हमारी स्टॉप हो गई थी। इसके अलावा हम अब ये लगा रहे हैं ब्लूटूथ के टांके। ये हमने इसको इधर रखा हुआ है, इधर फंसाया हुआ है ये इधर। एक तो ये मुश्किल होते हैं ब्लूटूथ के टांके।